Hey guys, this is Prasad and you're watching All About India. Welcome to another exciting episode. In this episode मैं आपको लेकर चलूंगा उड़ीसा का और एक बेहतरीन एंड सुंदर सा पिकनिक स्पॉट जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सुंदर पहाड़, हरे भरे जंगल और साथ ही साथ एक सुंदर सा झरना. यस, आई एम टॉकिंग अबाउट ए वाटरफॉल. मैं आपको लेकर चलूंगा देवझर वाटरफॉल और यू कैन से देवझर वाटरफॉल. सो लेट्स हैव अ लुक. We started our journey from Rasulgarh Bhubaneswar. It was August 22 and 8:30 in the morning. We are in the Bykes and हमें पहुंचना था उड़ीसा के एक बेहतरीन वाटरफॉल के पास. तय करना था 120 किलोमीटर का रास्ता और उसी दिन हमें भुवनेश्वर भी लौटना था. अगर आप भद्रक कटक होके देवझर पहुंचते हैं तो आपको 120 किलोमीटर का रास्ता तय करना पड़ेगा और अगर NH 55 से जाते हैं कोई चीज संबलपुर कटक रोड तो आपका सफर लंबा होने वाला है, अप्रोक्सीमेटली 140 किलोमीटर. हमें भी रास्ते की जानकारी नहीं थी बट थैंक्स टू गूगल. Before reaching waterfall, in between Bhubaneswar and Deojhar, you can visit two famous temples of Odisha Tourism. One is Narayani Temple and another one is Kontilo Nilamadhav Temple. We stopped only 2 times for refreshment during this adventure. We packed water bottles and dry food in our backpack. क्योंकि हम जाने वाले थे सातकोशिया जंगल के बीच में. हम जितने वाटरफॉल के पास पहुंच रहे थे उतना ही जंगल के अंदर जा रहे थे. रास्तों के दोनों तरफ पेड़ की वजह से अंधेरा छाया हुआ था और हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी. फाइनली वी रीच्ड नियर द वाटरफॉल बट यहाँ पर कुछ बोर्ड नहीं था. वाटरफॉल के पास पहुंचने के लिए रास्ता मालूम नहीं था. चारों तरफ जंगल और गूगल ने भी हमें धोखा दे दिया बिकॉज यहाँ पर नेटवर्क भी नहीं था. फिर हमने वहाँ के कुछ लोकल से बात की और हमें पता चला वाटरफॉल के पास जाने का रास्ता. अगर आप न्यूज़ देखते हैं तो आपको पता ही होगा इन द मंथ ऑफ जुलाई सुंदरी नाम की एक शेरनी को सातकोशिया के अंदर छोड़ा गया था और हम ठीक उसी दिन जंगल के अंदर एक्सप्लोर करने के लिए निकले थे. वैसे हमें इस शेरनी के बारे में बिल्कुल नहीं पता था. दैट्स व्हाई वी एक्सप्लोर्ड देवझर सो वेल. सो गाइस, राइट नाउ आई एम इन द मिडल ऑफ द फॉरेस्ट. इट्स सातकोशिया फॉरेस्ट एंड I will show you one of the best waterfall of Odisha, Deojhar, or you can say Deojhar. चले चलते हैं, देखते हैं देवझर और मैं आपको बताऊंगा देवझर के बारे में बहुत कुछ.
सिर्फ जंगल ही जंगल है, आपको इसके सिवा कुछ भी नहीं दिखाई देगा। एंड अगर आप ऑफ सीज़न में आते हैं लाइक दिस टाइम, तो यहाँ पे एक भी बंदा आपको देखने को नहीं मिलेगा। ओनली पिकनिक सीज़न के टाइम, यानी कि नवंबर दिसंबर के टाइम, सर्दी के टाइम लोग यहाँ घूमने के लिए आते हैं। बट अगर आप ऑफ सीज़न में आते हो तो कोई नहीं मिलेगा। एंड कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तब भी आपको हेल्प करने के लिए कोई नहीं होगा। सो अगर आप घूमने के लिए आते हैं, बी सेफ। एंड जो भी प्रिकॉशंस वगैरह है, खाने पीने की चीज़ें हैं, वाटर बॉटल्स हैं, वो सारे लेके आइए। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ यहाँ पे नेटवर्क नहीं है, सो बी केयरफुल फॉर दैट। सो गाइस, होप यू लाइक दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आप यहाँ पे आ चुके हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए, अपने थॉट्स शेयर कीजिए इन द कमेंट सेक्शन बिलो। एंड अगर आपको ऐसे ही पिकनिक स्पॉट देखना है, स्पिरिचुअल स्पॉट देखना है, वाटरफॉल्स देखना है और बहुत से ऐसे चीज़ें हैं जो कि उड़ीसा में है और आप देखना चाहते हैं, तो कमेंट कीजिए नीचे कि आपको कौन सी जगह चाहिए। डेफिनेटली मैं आपके लिए वो जगह लेके आऊँगा। एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल, प्रेस द बेल आइकन। हम यूट्यूब पे ऐसे ही आपके लिए वीडियो डालते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक्स फॉर सपोर्टिंग। So guys, hope you like this video. अगर आपको ये डिफरेंट प्लेसेस, तरह तरह के फूड्स और कल्चर के ऊपर वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन दबाइए।